तो आज के इस वीडियो में हम फ़ोन के माइक को कंडेंसर माइक के साथ कंपेयर करेंगे और ये जानने की कोशिश करेंगे कि कंडेंसर माइक फ़ोन के माइक से कितना अच्छा परफॉर्म कर सकता है। तो आइए वीडियो शुरू करते हैं। आप देख सकते हैं कि मैंने कुछ सैंपल रिकॉर्ड किए हैं फ़ोन से और कंडेंसर माइक से। मैंने ट्रैक पर कुछ नाम भी मेंशन किए हुए हैं। अब चलिए एक एक करके मैं आपको सैंपल सुनाता हूँ और ये भी बताता हूँ कि मैंने ट्रैक पर ये सब नामें क्यों मेंशन किए हैं। फर्स्ट ट्रैक पर लिखा है फ़ोन माइक ओपन विंडो। इसका मतलब ये कि जब मैं रिकॉर्ड कर रहा था तो खिड़कियाँ ये सब मैं खोल कर रिकॉर्ड कर रहा था। अब आइए हम इसको सुनते हैं। और एक गुजारिश ये भी कि अगर आपने ईयरफोन या हेडफोन नहीं लगाया हुआ है तो पहले उसे लगा लें, तभी आपको डिफरेंस समझ में आएगा। और ये सारी रिकॉर्डिंग मैं उस वक्त किया था जब बहुत ज़्यादा शोर शराबा होता है। तो आइए अब हम सुनते हैं। सल्लल्लाह जाने आलम तेरे नाज उठाए अल्लाह ने, सल्लल्लाह जाने आलम तेरे नाज उठाए अल्लाह ने। तेरे ही लिए ऐ प्यारे नबी कौनैन बनाए अल्लाह ने, सल्लल्लाह जाने आलम तेरे नाज उठाए अल्लाह ने। अब सेकंड ट्रैक पर लिखा है फ़ोन माइक क्लोज विंडो, यानी मैं जब रिकॉर्ड कर रहा था तब मैंने खिड़कियाँ ये सब मैंने बंद कर दिया था। अब आइए हम इसे सुन करके देखते हैं। सल्लल्लाह जाने आलम तेरे नाज उठाए अल्लाह ने, सल्लल्लाह जाने आलम तेरे नाज उठाए अल्लाह ने। तेरे ही लिए ऐ प्यारे नबी कौनैन बनाए अल्लाह ने, सल्लल्लाह जाने आलम तेरे नाज उठाए अल्लाह ने। अब इसके बाद बारी आती है कंडेंसर माइक्रोफोन की। तीसरे ट्रैक पर आप देख सकते हैं कि लिखा हुआ है माइक्रोफोन हाई गेन ओपन विंडो। इसका मतलब ये कि जब मैं रिकॉर्ड कर रहा था तब खिड़कियाँ ये सब खुली हुई थी और मैंने बिल्कुल ही हाई गेन करके रिकॉर्ड किया था। अभी आप इसे सुनेंगे तो आपको क्लिपिंग और डिस्टॉर्शन बहुत ज़्यादा सुनने को मिलेगा। आइए सुनते हैं। सल्लल्लाह जाने आलम तेरे नाज उठाए अल्लाह ने, सल्लल्लाह जाने आलम तेरे नाज उठाए अल्लाह ने। तेरे ही लिए ऐ प्यारे नबी कौनैन बनाए अल्लाह ने, सल्लल्लाह जाने आलम तेरे नाज उठाए अल्लाह ने। तो आप सुन सकते हैं कि आपको बहुत ज़्यादा डिस्टॉर्शन सुनने को मिला है और शोर शराबा भी बहुत ज़्यादा सुनने को मिला है। वो इसलिए क्योंकि कंडेंसर माइक भी बहुत ज़्यादा सेंसिटिव होता है, बारीक से बारीक आवाज़ को कैप्चर कर लेता है। इसलिए ऑडियो इंटरफेस में इस तरह की सेटिंग भी हुआ करती है जिससे हम आवाज़ को गेन को कम या ज़्यादा बढ़ा सके और अपने रिकॉर्डिंग के मुताबिक उसे सेट कर सके। अब आए चौथे ट्रैक की तरफ, और चौथे ट्रैक पर लिखा हुआ है माइक्रोफोन हाई गेन क्लोज विंडो, यानी जब मैं रिकॉर्ड कर रहा था तब मैंने क्लोज़ कर लिया था विंडो ये सब और बिल्कुल ही हाई गेन पर था। इसको भी सुन के देखते हैं। सल्लल्लाह
जाने आलम तेरे नाज उठाए अल्लाह ने सल्लल्लाह। जाने आलम तेरे नाज उठाए अल्लाह ने तेरे ही लिए ऐ प्यारे नबी कौनैन बनाए अल्लाह ने सल्लल्लाह। जाने आलम तेरे नाज उठाए अल्लाह ने। तो जैसा कि अभी आपने सुना तो नॉइज़ और डिस्टॉर्शन अभी भी आ ही रही है। अब 5वें ट्रैक पे आप देख सकते हैं कि यहाँ मीडियम गेन पर हमने इसे रिकॉर्ड किया है। आइए सुन करके देखते हैं। सल्लल्लाह। जाने आलम तेरे नाज उठाए अल्लाह ने सल्लल्लाह। जाने आलम तेरे नाज उठाए अल्लाह ने तेरे ही लिए ऐ प्यारे नबी कौनैन बनाए अल्लाह ने सल्लल्लाह। जाने आलम तेरे नाज उठाए अल्लाह ने। तो इसमें भी जो है हल्की फुल्की नॉइज़ आ रही है। वो इसलिए क्योंकि जब मैं माइक्रोफोन से रिकॉर्ड कर रहा था तब बाहर जो है आइसक्रीम वाला आया हुआ था और बच्चे बहुत ज़्यादा शोर कर रहे थे। अब आइए जो 6वां ट्रैक है जिसको मैंने बिल्कुल ही लो गेन पर रिकॉर्ड किया था उसे सुन करके देखते हैं। सल्लल्लाह। जाने आलम तेरे नाज उठाए अल्लाह ने सल्लल्लाह। जाने आलम तेरे नाज उठाए अल्लाह ने तेरे ही लिए ऐ प्यारे नबी कौनैन बनाए अल्लाह ने सल्लल्लाह। जाने आलम तेरे नाज उठाए अल्लाह ने। तो मीडियम सेटिंग पर और लो सेटिंग पर आपको नॉइज़ बिल्कुल ही नहीं सुनाई दे रहे हैं। हाँ, ये है कि जो शोर शराबे हैं वो थोड़े बहुत आ रहे हैं। अब आइए इस जो माइक्रोफोन का सबसे बेस्ट जो फीचर है जिसको हम -20 dB कट कर सकते हैं उसमें सुन करके देखते हैं कि कैसा साउंड आता है। सल्लल्लाह। जाने आलम तेरे नाज उठाए अल्लाह ने सल्लल्लाह। जाने आलम तेरे नाज उठाए अल्लाह ने तेरे ही लिए ऐ प्यारे नबी कौनैन बनाए अल्लाह ने सल्लल्लाह। जाने आलम तेरे नाज उठाए अल्लाह ने। तो इसमें आपको बिल्कुल ही नॉइज़ देखने को नहीं मिली होगी। हालांकि जिस रूम में मैं रिकॉर्ड करता हूँ उसमें रिवर्बरेशन भी बहुत ज़्यादा होता है। अब आपको खुद ही अंदाज़ा लगाना है इसे सुन कर के आपको इसे परचेस करना चाहिए या नहीं परचेस करना चाहिए। और अगर आपको मेरी राय चाहिए तो मैं आप लोगों को ये इतना ज़रूर कहूँगा कि जो लोग स्टूडियो में जा कर के 3 से 4 हज़ार रुपये देते हैं उनको ज़रूर इसे परचेस कर लेना चाहिए। लेकिन जो हजरात बिल्कुल ही इसमें बिगिनर है जिनको मालूम ही नहीं कुछ, तो उन हजरात को इसे परचेस नहीं करना चाहिए। बल्कि आप हजरात अभी जितना ज़्यादा जुगाड़ लगा सकते हैं आप जुगाड़ लगा के अपना काम करें। तो उम्मीद करता हूँ कि इस वीडियो में आपके कुछ डाउट क्लियर हुए होंगे।
मोबाइल फ़ोन और कंडेंसर माइक्रोफोन के साउंड क्वालिटी को लेकर के। तो आज के वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए फ़ी अमानिल्लाह।